Good morning, dear students. How are you today? I hope you are fine at home. Welcome back to science class. Today we are going to start lesson number 15, first aid and home remedies. In this lesson, we will learn about sprains and fractures, recap of this lesson and activity time. In the previous period, we learned about snake bites and poisoning. I hope that what I explained to you in the previous period well understood by me. Now let's start with page number 91. Please take your pencil, write CW, and today's date is 20 March 2021. Day is Saturday. Sprains and fractures. Sprains means moch. Now ready to read. A sprain occurs when the soft tissue connecting muscles and bones pulls or tears. Highlight this sentence. A sprain occurs when the soft tissue connecting muscles and bones pulls or tears. Sprains means moch तब होती है जब muscles और bones को जोड़ने वाले soft tissue pulls करते हैं, means खींचते हैं, या आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं. Most sprains hurt and some take even longer than a broken bone to heal. Mostly sprains ये hurt करती है, means चोट पहुंचाती है, और कुछ broken bones means टूटी हुई हड्डी जो है वो उसके comparison में ठीक होने में अधिक समय लेते हैं. Have the victim rest with the affected area elevated. Victim means patient, okay? पीड़ित व्यक्ति. Patient को affected area के साथ जो elevated हो गया है उसे rest करने दें. Apply cold compress or ice pack wrap in cloth to the affected area. Cloth में wrap किए cold compress या आइस पैक को अफेक्टेड एरिया में अप्लाई करें. नाउ टर्न योर पेज. इफ पेन और स्वेलिंग कंटिन्यूस कंसल्ट अ डॉक्टर. अगर पेन या स्वेलिंग ये कंटिन्यूसली हो रही है तो डॉक्टर से कंसल्ट करें. अ फ्रैक्चर इज अ ब्रेक और क्रैक इन अ बोन दैट कैन बी कॉज्ड बाय एन एक्सीडेंट फॉल or blow. Highlight this sentence. A fracture is a break or crack in a bone that can be caused by an accident, fall or blow. Fracture bone mein break ya crack hai. Means fracture haddi mein tootna ya darar hai jo accident girne ya jhatke ke karan ho sakta hai. The patient experiences great pain and cannot move the injured part. Patient को बहुत ज़्यादा pain होता है, okay? Experiences great pain मतलब बहुत ज़्यादा pain होता है, और वह injured part को move means हिला भी नहीं सकता है, movement भी नहीं कर सकता है. These are the things you should do immediately. ये कुछ चीज़ें हैं जिन्हें आपको immediately करना चाहिए. Immobilize the affected area, that is, do not let the victim use or move the affected area. Affected area को immobilize करे means उसको स्थिर करे, rest करने दें. अर्थात patient को affected area का use मतलब उसका उपयोग या movement करने की अनुमति ना दे, मतलब उन्हें ऐसा करने से रोके. Control bleeding but do not elevate the affected area. Bleeding को control करें लेकिन affected area को elevate ना करें. In case the neck or back is injured, do not move the victim. In case neck या back means पीठ अगर injured हो जाती है तो patient को हिलाए नहीं. Support the affected bone with a splint.
स्प्लिंट के साथ मींस क्रैक बोन के साथ अफेक्टेड बोन को सपोर्ट करें। डू नॉट ट्राई टू पुश अ प्रोटूडिंग बोन बैक इनटू द बॉडी। बॉडी में बाहर निकली हुई प्रोटूडिंग मींस बाहर निकली हुई बोन को पीछे पुश करने की कोशिश ना करें, मींस धकेलने की कोशिश ना करें। इफ नो ओपन वुंड प्रेजेंट अप्लाई आइस पैक रैप इन क्लीन क्लोथ। यदि कोई ओपन वुंड मींस खुला घाव नहीं है तो क्लीन क्लोथ में रैप किया गया आइस पैक को अप्लाई करें। कॉल फॉर मेडिकल हेल्प इमीडिएटली, और इमीडिएटली मेडिकल हेल्प के लिए कॉल करें। लर्न टू स्टे अवे फ्रॉम डेंजर, बी केयरफुल एंड ऑल्सो बी प्रिपेयर्ड टू हैंडल एन इमरजेंसी। हाईलाइट दिस सेंटेंस। डेंजर मींस खतरे से दूर रहना सीखें, केयरफुल सावधान रहना सीखें और इमरजेंसी सिचुएशन को भी हैंडल करने के लिए हमेशा प्रिपेयर रहे, तैयार रहे। ओके डियर, नाउ वी विल लर्न अबाउट रिकैप ऑफ दिस लेसन। एवरीवन शुड लर्न द बेसिक रूल्स ऑफ इमरजेंसी केयर। सभी को इमरजेंसी केयर के बेसिक रूल्स को सीखना चाहिए। एक्सीडेंट्स कैन हैपन एनीवेयर बट प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। एक्सीडेंट्स कहीं भी कभी भी हो सकती है लेकिन प्रिवेंशन से मतलब ट्रीटमेंट से बेटर है। ओके, प्रिवेंशन ये ट्रीटमेंट से बेटर है, रोकथाम इलाज से बेहतर है। इमरजेंसी केयर गिवन टू एन इंजर्ड पर्सन बिफोर द अराइवल ऑफ अ डॉक्टर इज कॉल्ड फर्स्ट एड। ओके, फर्स्ट एड की डेफिनेशन है, व्हाट इज फर्स्ट एड। ओके, फर्स्ट एड मींस क्या है, डॉक्टर के आने से पहले किसी इंजर्ड पर्सन को दी जाने वाली इमरजेंसी केयर को फर्स्ट एड कहा जाता है। वुंड्स शुड बी क्लीन विथ रनिंग वाटर। रनिंग वाटर मींस बहते पानी से वुंड्स को घाव को क्लीन करना चाहिए। एक्सेसिव ब्लीडिंग शुड ऑलवेज बी अरेस्टेड। अरेस्टेड मींस प्रिवेंट करना, उसको रोकना। अधिक ब्लीडिंग हो रही है तो उसको हमेशा प्रिवेंट किया जाना चाहिए, उसको रोकने के कुछ सॉल्यूशन निकालना चाहिए। व्हेन आइस इज यूज इट शुड बी रैप इन अ टॉवेल और वॉश क्लोथ। जब भी आपको आइस का यूज करना है या यूज किया जाता है तो इसे एक टॉवेल या वॉश क्लोथ मींस क्लीन क्लोथ में ही रैप करके उसको यूज करना चाहिए। अ फ्रैक्चर्ड बोन शुड बी रेंडर्ड इमोबाइल। हमें फ्रैक्चर्ड बोन को इमोबाइल मींस उसको रेस्ट करने देना चाहिए, उसकी मूवमेंट नहीं होना देना चाहिए। We should always be quick to find medical help. And then last, हमें always medical help पाने के लिए active रहना चाहिए. Okay, quick action लेना चाहिए. Now, lesson is over. Okay, dear. Now, we will take learn activity time. So, please take your pencil, write CW and today's date is 20 March 2021. Day is Saturday. Activity time. Activity 1. Strike out the wrong words to form correct statements. Correct statements banane ke liye wrong word par cross kare. Now first, when someone gets hurt, we should remain calm and take quick action. Slow cross. When someone gets hurt, we should remain calm and take quick action. जब किसी को हर्ट होता है, इंजरी होती है, चोट लगती है तो हमें शांत रहना चाहिए और क्विक एक्शन लेनी चाहिए। नाउ नंबर टू, इन हाइपोथर्मिया द बॉडी टेम्परेचर बिकम्स लोअर, हायर क्रॉस देन नॉर्मल। इन हाइपोथर्मिया द बॉडी टेम्परेचर बिकम्स लोअर देन नॉर्मल।
हाइपोथर्मिया में बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल से भी लोअर हो जाता है। नंबर 3, अ फायर कॉज्ड बाय पेट्रोल और केरोसिन शुड बी पुट आउट विथ सैंड क्रॉस वाटर। अ फायर कॉज्ड बाय पेट्रोल और केरोसिन शुड बी पुट आउट विथ सैंड। पेट्रोल या केरोसिन से होने वाली फायर मींस आग को सैंड मींस रेत डालकर बुझाना चाहिए। नंबर 4, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। ओके, रोकथाम इलाज से बेहतर है। एंड देन वर्स क्रॉस। नंबर 5, व्हाइल हाइकिंग थ्रू एन एरिया लाइकली टू हैव स्नेक्स वी शुड वियर लॉन्ग पैंट्स शॉर्ट क्रॉस। While hiking through an area likely to have snakes, we should wear long pants. Snake होने की संभावना वाले एरिया से गुजरते समय मतलब गुजरने के दौरान हमें लॉन्ग पैंट पहननी चाहिए। ओके डियर, नाउ टर्न योर पेज। एक्टिविटी नंबर 2, स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स। फर्स्ट, when our nose bleeds, we should lean forward. आंसर इज ट्रू। जब हमारी नोज से ब्लीडिंग होती है तो हमें आगे झुकना चाहिए। आंसर इज ट्रू। नंबर 2, वी शुड क्लीन वुंड्स विथ सोप एंड वाटर। आंसर इज फॉल्स। हमें घावों को वुंड्स को सोप या वाटर से क्लीन करना चाहिए। आंसर इज फॉल्स। नंबर 3, व्हाइल यूजिंग आइस टू ट्रीट अ ब्रूज We should wrap it in a towel or wash cloth. Bruise मतलब चोट लगना, इंजुरी होना। Bruise, चोट खरोच का ट्रीटमेंट करने के लिए आइस का यूज करते समय हमें इसे टॉवेल या वॉश क्लोथ मीन्स क्लीन क्लोथ में ही रैप करके उसका यूज करना चाहिए। आंसर इज ट्रू। नंबर 4, ट्रीटमेंट फॉर अ स्नेक बाइट डिपेंड्स ऑन द टाइप ऑफ स्नेक। स्नेक बाइट मीन्स सांप के काटने का ट्रीटमेंट यह स्नेक के टाइप पर ही डिपेंड करता है। आंसर इज ट्रू। नंबर 5, आफ्टर गिविंग फर्स्ट एड वी शुड सीक मेडिकल एडवाइस। आंसर इज ट्रू। फर्स्ट एड देने के बाद हमें मेडिकल मीन्स डॉक्टर की एडवाइस लेना चाहिए। ओके डियर, फर्स्ट True, then second false, 3, 4, 5, true. Activity number 3, match the following correctly. This row, poisoning, acid burns, fracture, scald and cold packs. Now this row, immobilize, hot liquid, blush lips, reduce swelling, baking soda solution. Okay, now first, poisoning. Bluish lips. Okay. Number 2, acid burns. Baking soda solution. Number 3, fracture. Immobilize. Scald. Hot liquid. Then cold packs. Reduce swelling. Okay. First C. Number 2 E. Number 3 A. Number 4 B. Then number 5 D. Okay. Understood everyone? Okay, bye dear. Take care. Stay home. Stay safe. Thank you.